अस्सलाम वालेकुम। ये एशिया बिल्डर्स का प्रोजेक्ट है इस्लामाबाद D12 में। हाउस नंबर है 689 और स्ट्रीट है 103। तो ये इसका थर्ड स्लैब है, यानी फर्स्ट फ्लोर का स्लैब है, उसका रीइंफोर्समेंट वर्क है। तो जैसे आप इसको देख सकते हैं, ये प्रॉपर डिज़ाइन के साथ हुआ है। पूरा पहले से नीचे इसका शटरिंग साफ़ किया हुआ है। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, ये लगे हैं ये 6 इंच के स्पेसिंग पे 370 का स्टील लगा हुआ है, और इस तरह ये 7 इंच के स्पेसिंग पे 370 का स्टील लगा हुआ है। यहाँ पे नीचे इसका नीचे लगा हुआ है 370 का, ऊपर का 7 इंच के स्पेसिंग पे 370 का 470 का स्टील लगा हुआ है। यहाँ पे भी 470 का स्टील लगा है।